अबे साले सो जाओ, रात की 1 बज चुकी है। भूत की मूवी देखते देखते डर जाओगे तो रात को मुझे परेशान करोगे। पता है कौन डरपोके। चलो सो जाते। भैया लगता है बाहर से आवाज आई। चलो देखते। कोई भी नहीं, चलो। ए जी किचन में से आवाज आ रही है। हाँ छोटे जा देख तो। भैया मैं क्यों जाऊँ, आप बड़े हो, आप जाओ। कुत्ते रुको मैं देखता हूँ। भैया वो मैं भी आ गया, मुझे डर लग रहा था। साले कुत्ते चल। भूत। अरे देवर जी मैं हूँ। भाभी। आ! क्या है साले, हर बार चिल्लाते रहता है, भग गई ना वो। अरे पागल आदमी, नीचे देखो नीचे। सॉरी चल। अरे यार ए जी देवर जी। देख तेरी भाभी चिल्ला रही, चल। क्या हो गया? अरे ये तो मेरे मोबाइल की अलार्म थी, मैं इसे बंद करना ही भूल गई। ऐसी कोई अलार्म रखता है क्या? ए जी मैं रखती हूँ। फिर डरती क्यों है पागल औरत।